आज हम बनाने जा रहे हैं पायोनियर का एम्पलीफायर, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं VSX323। ये पीस जिन हमारे प्रिय मित्र का है, उन्होंने अपने नियर बाय कहीं दिखाया था और उन्होंने यहाँ की एक आईसी निकाल रखी है, मिसिंग है। और सेकंड, इसमें धूल मिट्टी बहुत है, इसकी साफ़ सफाई करनी पड़ेगी अच्छे से। और पीसीबी को अगर गौर से देखा जाए तो इसकी कंडीशन भी कुछ ठीक नहीं है। ये सेक्शन में कभी ना कभी लिक्विड गिरा होगा जो सूख गया है, इतने दूर की कंडीशन। और एक यहाँ पे इतने दूर। चलिए इसको हम पहले क्लीन करते हैं, पीसीबी को वॉश करते हैं और फिर फिट करेंगे और देखेंगे कि दिक्कत क्या क्या है इसमें। नो साउंड में है, ऐसा हमारे मित्र ने कहा है। चलिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, जितना संभव हो सका उतना हमने इसको क्लीन किया है। अब जो है हम इसमें ये आईसी फिट करेंगे। सिर्फ यही आईसी नहीं फिट करेंगे, साथ ही साथ जो इसके बगल में ये आईसी लगी है इसको भी फिट करेंगे, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि ये दोनों आईसी एक साथ बदली करना ज़्यादा बेहतर है। चलिए, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसके अंदर हमने पीसीएम की दोनों आईसी को फिट किया है। दोनों ही आईसी नई है और इसकी एक पुरानी आईसी जो है इसके अंदर ही है। दो नई आईसी हमने इसमें फिट की है। अब जो है हम इसको फिट करेंगे। फिट करने के बाद फिर देखते हैं क्या दिक्कत आ रही है। फिट करने से पहले हमने इसके कुछ महत्वपूर्ण पार्ट्स चेक किए हैं, जैसे कि पीसीएम आईसी के आसपास के जितने भी रेजिस्टेंस है और बैक साइड में भी है, इन सभी रेजिस्टेंस को हमने चेक किया है। डीएसपी आईसी से कनेक्ट होने वाले इस पार्ट्स को भी हमने चेक किए हैं।
लगभग सभी के सभी पार्ट्स ठीक हैं, ख़राब मुझे मिला नहीं है। मैनुअल के हिसाब से समझाना चाहूँ तो ये है वो आईसी और ये हैं उसके पार्ट्स जिसको हमने चेक किया है, और साथ ही साथ ये है वो एक आईसी। इनके सभी पार्ट्स हमने चेक किए हैं, सभी के सभी सही हैं। अब हम इसको फिट करेंगे। यहाँ पर एक साफ़ सफाई के दौरान कैपेसिटर जो है उखड़ गया था, इसको हम वापस से रिसोल्डर करेंगे। ये 1 2 3 4 इन चारों कैपेसिटर की कंडीशन मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही है। अगर आप गौर से देखें तो जंग खाया हुआ जैसा दिख रहा है। मैं इन्हें बदलना ज़्यादा बेहतर समझूंगा। इन चारों कैपेसिटर्स को हम नया डालेंगे, नया फिट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये है अपना वो ख़राब वाला, इसको हम पहले चेक करेंगे। कुछ भी नहीं दिखा रहा है ये। और ये है अपना नया वाला 235, ये दूसरा है 240, और ये है 100, 103, 102। तो जैसा कि आप देख सकते हैं टूटा भी तो सही टूटा है, खराबी है वो कैपेसिटर। हम नया फिट करेंगे अभी। और ये चारों कैपेसिटर हम नया डालेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसको हमने पूरी तरीके से उलट पुलट कर रखा है, और उलट पुलट करने के पीछे का जो मकसद है वो सिर्फ इतना ही है कि नीचे के बोर्ड में मैं देख सकूं कि कुछ नॉर्मली ऐसा मैं सभी पीसेस के साथ करता हूं, पर ऐसा कुछ भी दिख नहीं रहा है। बिल्कुल ही साफ है, कोई ड्राइनेस जैसा ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है। चलिए इसको वापस हम फिट करेंगे। Karnataka during the week. And before we end the bulletin, the headlines once again. Prime Minister Narendra Modi reaches Laos to participate in India and East Asia Summit in Vientiane. Of Indian diaspora. Australist Ratan Tata's mortal remains to pay their respects. Last right. ऑल चैनल वर्किंग गुड। अपना ये पीस परफेक्ट वर्किंग। हमने इसमें क्या क्या किया है इसकी जानकारी हम इन शॉर्ट दे देते हैं। ये दोनों आईसी को चेंज किया है, ये 4 कैपेसिटर चेंज किए हैं। अब हम बात करेंगे कुछ
महत्वपूर्ण सप्लाई की, जो कि आनी चाहिए, Start evening कंपलसरी है, आनी चाहिए। continues. मैंने एक गलती की है, इस गलती पर आप सभी ध्यान दें। ऐसी गलती आपसे भी हो सकती है। ये जो कैपेसिटर है, उल्टी लग गई है। यहाँ पर प्लस है, कैपेसिटर उल्टा लगा है। इसको हम सीधा करेंगे पहले। इसको हमने सही कर दिया है। Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protected. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in the way, I'm aggressive. No exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, desperate. इसको हमने डीवीडी मोड पे रखा हुआ है और डीवीडी मोड पे हमने ब्लूटूथ कनेक्टिविटी दी है। जिन हमारे प्रिय मित्र का है, उनका रिक्वायरमेंट है ब्लूटूथ, और ब्लूटूथ की सप्लाई हमने यहाँ से दी है 5 वोल्ट। अब जो है हम कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई की हम चर्चा करेंगे, जो कि कंपलसरी है, आना चाहिए। एट पॉइंट एट ये वो कनेक्टर है जो रेगुलेटर सेक्शन से आती है। उसके बाद यहाँ पर 2 रेगुलेटर लगे हुए हैं, और ये 2 रेगुलेटर के ये 2 कॉइल्स हैं 7.46, 3.326। उसके बाद आते हैं यहाँ पर 2.1 वोल्ट, 1.188, ये 5 पिन का रेगुलेटर आईसी है। थ्री पॉइंट 3.16, 1.8 वोल्ट, 3.305, 3.16, 3.16, 3.326। ये है कुछ वन 1.18, ये ग्राउंड है। इनपुट सप्लाई है 3.15। तो ये है हमारी कुछ महत्वपूर्ण सप्लाई। चलिए इसको अभी हम फिट करेंगे। रेडी फॉर डिलीवरी है ये।